अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सईद इलेक्ट्रॉनिक्स ब्लू एरिया इस्लामाबाद से बात कर रहा हूँ। ये हमारे पास ये यूज़ में 1.5 टन वाले विंडो एसी हैं, डायरेक्ट 220 सॉकेट पे चल जाते हैं। ये जो है ना भाईजान, बिजली का खर्चा इसका कम है। ये अभी मैंने इसको एक फ्लेम मीटर लगाया हुआ है, ये तकरीबन 2.5 एम्पेयर पे चल रहे हैं सर जी। ठीक है ना, इसकी हवा की थ्रो भी बहुत अच्छी है और चीज़ जो है ना ये साफ़ सुथरी पीस है हमारे पास। ठीक है ना, ये हमारे पास हांगकांग से लॉट में आते हैं। ठीक है, ये एसी हमारे पास पड़े हुए हैं। ठीक है, इसका जो साइज़ है वो सर जी, ये जो इसकी लंबाई है सर जी, वो जो है वो 14 इंच की है और जो इसकी चौड़ाई है वो 17 इंच की है जी। ठीक है ना, ये डायरेक्ट 220 सॉकेट पे किसी भी नॉर्मल जो है ना वायरिंग पे चल जाते हैं। ये हमारे साथ होलसेल प्राइस पे दस्तयाब है सर जी।